अगर आप बहुत ज़ोर से छींकते हैं तो आप एक पसली को टूटा सकते हैं। यदि आप एक छींकने को दबाने का प्रयास करते हैं तो आप अपने सिर या गर्दन में रक्त संवहनी को फाड़ सकते हैं और मर सकते हैं। छींकने के दौरान आपके शरीर में बहुत तेज़ी से वायरल प्रसार होता है, जो कई सारे शारीरिक प्रक्रियाओं को प्रेरित करता है। यदि आप इस प्रक्रिया को बहुत तेज़ी से करते हैं तो आपकी पसलियों में चोट लग सकती है। एक और संभावना है कि यदि आप छींकने का प्रयास करने के बजाय छींकने को दबाने का प्रयास करते हैं तो आप अपने सिर या गर्दन में रक्त संवहनी को फाड़ सकते हैं, जिससे आप मर सकते हैं। ये एक बहुत ही अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण और असाधारण घटना होती है, लेकिन इसकी संभावना है। इसलिए